अपा नमस्ते। नमस्ते। आपका नाम क्या है? CR घोष। ओके, तुम किधर से आते हो सराखेर को? मोदी गार्डन से। मोदी गार्डन से। तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? मेरा हार्ट प्रॉब्लम है। सबसे लंग्स प्रॉब्लम ज़्यादा है। अच्छा। और सेक होता है, शरीर सेक होते रहता है। हाथ पैर शेक। हाँ, सेक होता है। हाँ। ये हो गया। अच्छा। और ब्रीथिंग प्रॉब्लम तो है ही है, वही लंग्स से ब्रीथिंग आता है वो लंग्स। आपको ये सभी प्रॉब्लम कितने साल से है? अरे ये हार्ट का तो मेरा 20 ईयर्स है कंप्लीट नाउ। हाँ 20 ईयर्स। हाँ। शेकिंग प्रॉब्लम कब से है आपको? शेकिंग 1 साल 1 ईयर। 1 ईयर से। हाँ। ओके, आपको हार्ट प्रॉब्लम और शेकिंग प्रॉब्लम इतने साल से है। हार्ट जो है आपको 20 ईयर से है। आपको कितना तकलीफ उठानी पड़ी इस प्रॉब्लम के लिए? हाँ, ये तो डॉक्टर जो बड़े बड़े मेन हॉस्पिटल है, जैसे कि मणिपाल हॉस्पिटल, कमांड हॉस्पिटल, फिर अपोलो हॉस्पिटल, नारायणा, अपोलो, ये सब बड़े बड़े हॉस्पिटल में मैंने जाके जो जो जैसे है वैसे ट्रीटमेंट लिया है। अच्छा, डॉक्टर्स आपको क्या बोले? डॉक्टर बोलेगा ठीक होगा, धीरे धीरे ठीक होगा। अच्छा। इतना जल्दी ठीक नहीं होगा। आपका मेरे को 2 बार 3 बार सर्जरी हुआ था। हाँ। कौन सा सर्जरी होके है आपको? ये हार्ट का ही है। हार्ट का सर्जरी। हाँ, ओपन हार्ट सर्जरी। ओपन हार्ट। हाँ, हार्ट सर्जरी। कितना पैसा खर्च करके है आप? वो कोई हिसाब नहीं है, कम से कम 7-8 लाख से ऊपर चला गया। अच्छा। 7-8 लाख आप खर्च करे, लेकिन फिर भी आपको हाथ ऐसे सभी शेकिंग होता रहता है? नहीं, शेकिंग तो जस्ट ना अभी आया। 1 साल से पहले सबसे पहले बेनिफिट जो है हमारे के लिए होना था हार्ट। हार्ट के बाद जो है मेरे को कुछ ऐसे ही चलता गया, अच्छा चलता गया। उसके बाद जो है फिर मेरे को ब्रीथिंग शुरू हो गया। और एक बार जब मैं हॉस्पिटल में गया था, कोई ट्रीटमेंट दिया हार्ट का, तब जाके क्या हुआ, उसको जो है वो होने के बाद फिर ब्रीथिंग शुरू हो गया था। फिर वो तब से वो उन दवाई दे रहा था और खा भी है अभी भी। एक दिन में कितना दवाई खाते थे पहले? पहले तो कोई हिसाब ही नहीं है, कम से कम 10-12 टैबलेट कैप्सूल मिल के खाते थे। अच्छा, एक दिन में 10-12 टैबलेट्स आप लेते? ओके, सराकेर के बारे में आपको कौन बताए? हमारा फ्रेंड है इधर मोदी गार्डन में, उन्हें बताया, बोला एक बार इधर आके देखो। तो मेरा घर का बाजू में ही है ये। फिर चलो जाते हैं, क्या भी प्रॉब्लम नहीं तो हम जाके आते। पैदल वॉक जाता है, पैदल वॉक आता है। सराकेर के अभी आको आप कितना दिन हो गया? 1 month 2 days। हाँ, 1 महीना। अभी 1 महीने से आप सराकेर को है, अभी कैसा है? अभी हमको थोड़ा इम्प्रूव दिखाई देता है। अच्छा। हाँ, थोड़ा अच्छा भी लगता है, जिस कारण से मैं जाना शुरू कर दिया और जा रहा भी हूँ। हाँ, तो इसके लिए बहुत ही अच्छा बोलूँगा। सराकेर जो है अच्छा है, इसलिए फिर जो है मैंने बोला आप लोगों का जो आप लोगों से बोला है जो हमें परचेज करना है, उसका रूल रेगुलेशन के बारे में जानकारी हुआ, जानकारी लेना पड़ा। फिर जो है मैंने ये आप ऑन परचेज कर दिया। ये इसको मैट। ओके, आप मैट खरीदने का सोचे, ये किस लिए, आप कैसा सोचे कि आप घर में रहने से फैमिली के लिए या फिर किसके लिए आप ऐसा लिए? लेकिन मैं अभी तो अच्छा यंग है, अभी भी 65-66 का चल रहा है। लेकिन और 2-4 साल के बाद फिर मेरे को और हो सकता है ज़्यादा हो या कुछ भी, फिर मैं चल नहीं पाएंगे। इसीलिए हम लोग मियाँ बीवी दोनों, यानी हस्बैंड एंड वाइफ दोनों मिल के थोड़ा बहुत लिया हुआ है। और नेक्स्ट जनरेशन आने वाले बच्चे लोगों का, बच्चे का फैमिलीज वगैरह, तो उन लोगों के लिए भी ले लिया, ताकि किसी को भी हो तो सभी ट्रीटमेंट ले सकता है। इसलिए
पूरा फैमिली के लिए सभी अच्छा रहना करके सभी फैमिली पूरा 5 जनरेशन नेक्स्ट जनरेशन भी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होना करके उन्होंने ऐसा सोच के घर में मैट लिए करके बोल रहे। ओके, फर्स्ट अब हाथ शेक होता था, अब कैसा है? अब करीब जैसे 100 था, 100 से अभी कम तो हो गया, अभी 10-20% रह गया। हाँ, वो भी। अभी घर में आपके मैट है, कितना टाइम थेरेपी कर रहे घर में? अभी तो फास्ट लिया हुआ है 3 days, तो अभी 2 दिन से ले रहा हूँ घर में। कैसा लग रहा है घर में लेने से थेरेपी? घर में लेने से क्या, इधर आदमी ज्यादा नहीं होते, अपना मन का हमने अपना टाइम लेके अगर 1 घंटा 1.5 घंटा कर सकता है, हाफ एन आवर फ्लैट और हाफ एन आवर जो है अपोजिट होके 1 घंटा तक ले सकता है। ठीक है। अम्मा, आपको क्या प्रॉब्लम था? आप भी आ रहे थे ना हमारा थेरेपी लेने के लिए, आपका नाम बताओ। मेरा सुमा घोष है। सुमन घोष। ओके, आपको क्या प्रॉब्लम है? मेरा थायराइड है, कोलेस्ट्रॉल है और क्या क्या बोलते हैं, रिएक्शन चलता था ज्यादा। ओके, आपको कितना साल से ये प्रॉब्लम है? मेरा तो थायराइड 4-5 साल से है। और जो रिएक्शन हो रहा है वो 1 साल से है। 1 साल से रिएक्शन। ओके, आपको 4 साल से थायराइड है, रिएक्शन है, इसके लिए आपको कुछ कितना तकलीफ उठाना पड़ा? तकलीफ बोलने से हम हॉस्पिटल जाता है, दवाई लेके आता है। थायराइड के लिए 1 गोली देता है और रिएक्शन के लिए 1 गोली, टोटल दिन में 2 गोली। ओके, अभी थेरेपी कर रहे हो आप, घर में भी थेरेपी कर रहे हो पूरे फैमिली के साथ, और उधर भी आके आप सेराकेर में थेरेपी करने से अभी कैसा है, कैसा लगा आपको? तो बहुत अच्छा है, मेरा रिएक्शन तो बंद हो गया, गोली भी बंद हो गया। और मेरा इधर बहुत दर्द होता था, वो भी अभी आप गोली नहीं खा रहे? नहीं खा रहे, नहीं। सिर्फ सेराकेर के आपको 1 महीना हो गया, 1 गोली भी नहीं खा रहे, उनका पूरा रिएक्शन ठीक हो गया, और थायराइड और पैर के साइड में बहुत दर्द था वो भी ठीक हो गया। अच्छा, ठीक है। अभी फैमिली के साथ थेरेपी ले रहे ना, कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा है। मैं विशेष करके ज़्यादातर मेरा बच्चे लोग तो काम पड़ जाता है ना, उनको टाइम नहीं मिलता है, इसलिए बच्चे लोग की वजह से थेरेपी घर में ले लिया हम लोग। पूरा फैमिली के लिए टाइम नहीं है करके आप घर में रहने से ले सकते हैं करके। ओके, अभी दूसरे आदमी आ रहे हैं ना थेरेपी लेने के लिए उधर, उनको सभी क्या बोलना चाहते हैं आप लोग भी कोशिश कर दीजिए अपना घर में लेने के लिए, पूरा परिवार के साथ ले लो, बहुत अच्छा है। ओके अम्मा, नाम साउथ कोरिया को थैंक यू, धन्यवाद। अच्छा, ओके अम्मा, आप इतना सब बात करने के लिए आपको भी धन्यवाद। थैंक यू अप्पा अम्मा।